रेगिस्तान में एक गाय और एक कबूतर रहते। कबूतर जमीन पर बने छोटे घोंसले में रहता और गाय नीचे मिट्टी की झोपड़ी में। सूरज इतना गर्म कि रेत भी जलने लगी, दोनों परेशान। एक दिन गाय ने कहा, अगर हमारे पास ठंडा घर होता तो कितना अच्छा होता। कबूतर को आइडिया आया। अगली सुबह कबूतर शहर उड़ा और वहां से बहुत सारी बर्फ लेकर आया। गाय और कबूतर मिलकर बर्फ को जोड़ते गए। धीरे धीरे वह बर्फ का छोटा ढेर एक खूबसूरत बड़ा घर बन गया।